पहले ये देखिए। मेरा दर्द तुझे ये नजर क्यों आता नहीं, सोहणिया यूं तेरा शर्माना। इस इफेक्ट को बोलते हैं मफल साउंड इफेक्ट। इस इफेक्ट को बनाने के लिए सबसे पहले आपको आना पड़ेगा प्रीमियर प्रो में, अपने वीडियो और ऑडियो को इंपोर्ट करो और अपने ऑडियो पे एक कट लगाओ और अपने ऑडियो के कट पे आपको इफेक्ट डालनी है लो पास और इफेक्ट कंट्रोल में जाकर उसकी वैल्यू कर देनी है 1500। फिर आपको और एक इफेक्ट लगानी है कांस्टेंट गेन। इस इफेक्ट को दोनों ऑडियो क्लिप के बीच में रख देना। इतना करते आपका ये मफल साउंड इफेक्ट वाला इफेक्ट हो चुका है रेडी। मेरा दर्द तुझे ये नजर क्यों आता नहीं, सोहणिया यूं तेरा शर्माना। रील को सेव कर लेना वरना भूल जाओगे और हमें फॉलो करना मत भूलना।